ये गाइस आज बारिश की फोरकास्ट थी और एबटाबाद में इस वक्त इतनी तेज़ बारिश और यालाबारी है और बिल्कुल सामने नज़र नहीं आ रहा और बड़ा मुश्किल से हम लोग आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। ये देखें, रोड्स पे पानी जमा है, बहुत मुश्किल से ड्राइव हो रही है। और ये देख लें सब लोग, अल्लाह ताला हमारे मुल्क पे और हम सब पे रहम फरमाए। और बिल्कुल यानी कि आप यकीन करें कि बहुत मुश्किल से नज़र आ रहे हैं। ये टुडेज़ वेदर है, देखिए गाड़ियों दिन का टाइम में तकरीबन 10:10 हुए हैं और बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा। इतनी तेज़ बारिश है और इतनी तेज़ यालाबारी है। ये यालाबारी भी आपको नज़र आ रही होगी। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पे रहम फरमाए। रोड पे पानी जा रहा है बिल्कुल, ये देखें मेरी गाड़ी के साइड से जो पानी उठ रहा है कितना तेज़ जा रहा है। रोड पे बहुत ज़्यादा पानी है। लेफ़्ट साइड पे हम लोग नहीं जा रहे क्योंकि लेफ़्ट साइड पे बहुत ज़्यादा पानी, इसलिए इसी साइड राइट साइड पे रोड पे तो पानी इसी तरह है बहुत ज़्यादा, लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि हम किसी तरह से पहुँच जाएँ। अल्लाह अकबर। गाड़ी को कोई नुकसान ना हो क्योंकि आज यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी जम गया हुआ है। इससे गलत फैसला हुआ आज। बहुत तेज़ यालाबारी भी है साथ। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला सब की हिफाजत फरमाए, हमारे मुल्क की हिफाजत फरमाए। बहुत तेज़ बारिश है और ये नज़र आना बंद हो गया बिल्कुल। वो कहते होते ना दिल की रोशनी पे हम लोग जा रहे हैं बिल्कुल आगे। बस ये जैसे गाड़ी थोड़ी सी नज़र आ रही है उससे आगे अभी कुछ नज़र नहीं आ रहा। खैर मैं अभी अपनी फाइनल डेस्टिनेशन के करीब ही हूँ, लेकिन ये कि अभी भी थोड़ा सा फासला है। अल्लाह ताला सब मुसलमानों की खैर करे, सब मुसलमानों को खैर खैरियत से लेके जाए। इनसे मैं थोड़ा क्रॉस करता हूँ क्योंकि भाई बहुत आहिस्ता चल रहे हैं, मेरी गाड़ी छोटी है।
यहाँ से हम लोग लेफ़्ट हो जाएंगे यालाबारी से। काफ़ी मुझे लगता है कि यहाँ पे नुकसान हुआ है। ये देखें, गाड़ी के अंदर पानी आ रहा है, अब यकीन कीजिए।